आज आपको दिखाते हैं एक बहुत ही प्यारा मैजिक। देखिए दोनों लवबर्ड्स हैं, दोनों लवबर्ड्स हैं। आप देखेंगे इसको, देखो ये देखो, तो यहाँ पे इसको जहाँ लेके जाएंगे ये वहाँ आ जाती है। देखिए अभी आएगी, ये ऊपर बैठी हुई है, ये नीचे बैठी हुई है। ये देखिए ये आ गई। ये इसको फेंको, इसको उड़ाओ, ये देखिए यहाँ आ गई। इसको देखिए उड़ाते हैं, ये फिर से फिर से उड़ाओ। देखिए फिर से इसको उड़ाएंगे, ये उड़ाओ, उसका टाइम हो रहा है। उड़ा उड़ा देखिए गाइस, ये देखिए फिर से भाई, ये देखिए उड़ते उड़ते कहाँ बैठ गई, पंखे पे बैठ गई। गाइस इसको देखना, ये ग्रीनू बैठी है और मैं इसको अभी उड़ाती हूँ। ये देखिए फिर से ये उड़ के सीधे हाथ, या फिर से उड़ाओ, ये देखिए पंखे पे जाके बैठ गई। अभी देखना तुरंत नीचे आएगी, आजा, ये नीचे दिया के सिर पे बैठ गई।